नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको एक और गुणकारी पत्ती के बारे में बताने जा रही हूँ जो सर्दी, खांसी और कफ से निजात पाने में बहुत सहायक है। पसंद आने पर आप मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें। कितनी भी खांसी या कफ हो, आसानी से ठीक करने में सहायक हैं ये पत्तियाँ। देखिए, इन्हें बेलपत्र कहते हैं। ये पूजा में प्रयुक्त होती हैं और आसानी से मार्केट में मिल जाती हैं। इन्हें कैसे लेना है मैं आपको ये भी बता देती हूँ। देखिए, मैंने इतना सा पानी लिया है, 1/4 कप, और लगभग 5 से 6 पत्तियाँ हम मिक्सर ग्राइंडर में पीस लेंगे। देखिए, मैंने इसे छान लिया है। मैंने 1/4 कप पानी लिया था और उसमें 4-5 पत्तियाँ ली थी और उन्हें पीस लिया है। और आप इसे दिन में किसी भी टाइम ले सकते हैं। इससे किसी भी प्रकार का जैसा भी जमा कफ हो वो शरीर से बाहर आसानी से निकल जाता है। आप इसे ज़रूर करके देखें। अगर आपको ऐसी कोई परेशानी है तो आप इसमें तुलसी की पत्तियां भी ऐड कर सकते हैं। मेरा वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच।